बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल गुलफराज हमीद और हम बनाने जा रहे हैं दाल मूंग कुकर में। दाल मूंग बनाने के लिए हमें जो जो चीज़ें चाहिए उनमें प्याज, टमाटर और हरी मिर्चें, अदरक लहसुन का पेस्ट, हल्दी, मिक्स मसाला, नमक और ये काली मिर्च। हम कुकर में कुकिंग ऑयल डालेंगे, अपनी मर्जी से डाल। तेल को अच्छे से गर्म होने के बाद इसमें प्याज शामिल करते हैं। इसमें हम शामिल कर लेंगे नमक। नमक डालने के बाद हम इसको अच्छे से ब्राउन कर लेंगे और इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट शामिल करेंगे। प्याज हमारा अच्छे से ब्राउन हो चुका है। अब इसमें शामिल करते हैं मिक्स स्पाइसेस, मिक्स मसाला, हल्दी, हरी मिर्ची, ये सारी चीज़ों को ऐड कर लेंगे और इसको अच्छे से भूनेंगे। मसाला हमारा तकरीबन तैयार हो चुका है। अब हम इसमें शामिल करने वाले हैं दाल मूंग। दाल मूंग हम कुकर में पका रहे हैं। इसको अच्छे से भूनेंगे। दाल को तकरीबन 10 मिनट तक भूनते रहेंगे, 10 से 15 मिनट तक, ताकि इसका तेल अलग हो जाए। जितना ज़्यादा भुनेंगे उतना टेस्ट ज़बरदस्त होगा इसका। तेल आना शुरू हो गया है। दाल को हम बहुत ही सिंपल तरीके से बना रहे हैं, बहुत कम चीज़ें इसमें यूज़ कर रहे हैं। मसाला जात बहुत कम इस्तेमाल कर रहे हैं। फिर आके हम कुकर का ढक्कन बंद कर लेंगे और इसको सिर्फ 2 मिनट के लिए कुक करेंगे। 2 मिनट हो चुके हैं। देखिए दाल हमारी ज़बरदस्त तैयार हुई है। बहुत ही मज़ेदार खुशबू आ रही है इसकी और ज़बरदस्त टेस्ट के साथ। याद रहे कि दाल को 2 मिनट से ज़्यादा कुकर में नहीं रखेंगे, सिर्फ 2 मिनट रखेंगे और बहुत ही ज़बरदस्त बनेगी। आप भी बनाएं और खाएं।